कैसे पड़े हो बे? इतना काहे खा लेते हो? अपने राजा से ऐसे बात करो। कौन राजा? हमारी इतनी गलती की वजह से तुमको दीवार में चूना लगवा दिया। अबे चुनवा दिया होता हाँ है। भाई चुनवा दिया होता। और वैसे तुम हम लोग के राजा कैसे हुए? ज्यादा खाने की वजह से इसका दिमाग खराब हो गया। सही कह रहे हो राजा का इकड़ा राजा जा के मुंह भाई। पे बिल्कुल घोर के अपमान। अबे घोर अपमान। हाँ भाई घोर अपमान। अच्छा महाराज आप बताएं हमारे महाराज कैसे हैं आप? अबे खर्चा कितना है? 2000। तुम सबका हम सबका मिला के 10,000। और हमारा 20,000। तो राजा कौन? हाँ महाराज की